Hello दोस्तों, welcome to my channel Ranjan Blogs. Please subscribe my channel and press the bell button also to get every notification on my channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे रॉयल इनफील्ड की क्लासिक 350 साइलेंसर के ऊपर वाइल्ड बोर साइलेंसर लगाने के बाद साउंड कैसे निकलता है। ठीक है दोस्तों, आप लोग जानते हैं वाइल्ड बोर काफ़ी शानदार क्वालिटी का साइलेंसर माना जाता है। इंडिया का एक शानदार क्वालिटी का साइलेंसर माना जाता है। ये ध्यान से देखिए, ये वाइल्ड बोर साइलेंसर है दोस्तों। इसका जो साउंड क्वालिटी है दोस्तों, ये बूम बूम टाइप का साउंड होता है दोस्तों। काफ़ी शानदार इसका साउंड क्वालिटी है दोस्तों। इसीलिए काफ़ी रॉयल इनफील्ड वाले उसके बाइक में ये वाइल्ड बोर का साइलेंसर लगाता है दोस्तों। तो आज मैं ये आपके सामने ये वाइल्ड बोर साइलेंसर लगाने के बाद साउंड कैसे निकलता है दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक जरूर करिए, सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। इस साइलेंसर का दोस्तों प्राइस है लगभग 4000 के आसपास दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देर किस बात की, शुरू करते हैं इसका साउंड चेकिंग का वीडियो। साउंड चेक करता है, आपको इसका साउंड कैसा लगा बताइए दोस्तों। ठीक है, ओके, शुरू करते हैं।